दीदी क्या नाम है आपका? सविता। कहाँ से आती हैं? लालगंज। लालगंज ना। दीदी क्या दिक्कत रहा करती थी आपको? पेट में गांठ थी। पेट में गांठ थी। तो आपने ये अल्ट्रासाउंड आपने करवाया था लालगंज हाईटेक डायग्नोसिस में 6/4/2024 को ना। तो आपका लीवर भी बढ़ा रहता था और आपके ये लेफ्ट ओवरी में 33x29 mm की गांठ थी, है ना। फिर आपने एंजल नेचर क्योर संस्थान की दवा कराना शुरू किया 14/4/2024 से, ठीक है। लगभग 6 हफ्ते दवा चली होंगी। 6 हफ्ते बाद फिर आपने ये अल्ट्रासाउंड करवाया है 23/5/2024 को, है ना, जिसमें आपका जो लीवर बढ़ा हुआ था वो भी नॉर्मल आ गया है और जो लेफ्ट ओवरी में गांठ थी वो भी एकदम नॉर्मल हो गई है, ठीक है। खुश हैं? जी। ठीक।